الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه الذين هم نجوم الهدى وقادة التقى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. صدق الله العظيم. میرے محترم بزرگ دوستو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ہم تذکرہ کر رہے ہیں اس اعتقاد کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نمونہ اور اسوہ بنا کر بھیجا گیا ہے، آپ کو رہبری کے لیے بھیجا گیا ہے، اور آپ نے عملی طور پر قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے رہبریاں چھوڑی ہیں اور رہبریاں کی ہیں. تو لہٰذا جب ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رہبر کامل مانتے ہیں تو وہ زندگی کے ہر شعبے میں رہبری کرنے والی ذات ہے، چاہے وہ شعبہ ہم سے متعلق ہو یا نہ ہو. مثال کے طور پر عام آدمی حکومت کے اور انتظامی امور میں نہیں ہوتا ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکومت کرنے کا طریقہ، جس کو سیاست اور پولیٹکس کہا جاتا ہے، اس میں بھی عملی طور پر رہبریاں فرمائی. یہ الگ بات ہے کہ ہمارے یہاں پر سیاست کو شجر ممنوعہ سمجھا جاتا ہے، یعنی اس کے قریب جانے کو اچھا نہیں سمجھا جاتا، اور اچھے لوگ عام طور سے اس شعبے میں نہیں جاتے ہیں، جس کی وجہ سے وہاں کی ساری برائیاں اور گندگیاں اپنی جگہ پر، اور الا ماشاءاللہ تو سبھی ہی ہوتے ہیں، یعنی ہر برے مقام پر اچھے لوگ ضرور ہوتے ہیں اور ہر زمانے میں رہتے ہیں، لیکن عام طور سے لوگ اس کے قریب جانا پسند نہیں کرتے ہیں. حالانکہ اگر اللہ تبارک تعالیٰ نے انتظامی امور کی صلاحیت دی ہے اور اگر آدمی کے اندر وہ قابلیتیں ہیں تو ضرور اچھائیوں کے ساتھ اور اچھی نیتوں کے ساتھ اس شعبے میں بھی جانا چاہیے. بہرحال، تو آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے بعد انتظامی طور پر، سیاسی طور پر کیا کیا چیزیں انجام دی، اور جس کی بنیاد پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مضبوط اسلامی ریاست کی بنیاد ڈالی، بلکہ اس کو ایسے قائم فرمایا اور اس کو پھر صحابہ کرام کے ذریعے سے ایسے پھیلایا کہ پھر وہ کئی بر اعظموں تک پھیلتی گئی، اور آج تک وہاں پر اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام لینے والے زندہ ہے اور تا قیامت رہیں گے. تو ایک ایسی حکومت کی بنیاد ڈالی جس کو 1400 سال میں بھی آج تک ان جگہوں پر زوال نہیں آ سکا، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلطنت اور حکومت کی بنیاد کوئی اپنی حکومت قائم کرنا نہیں، بلکہ اللہ کے نام کو بلند کرنا ہے. جن جگہوں پر اور جن ممالک تک اس زمانے میں صحابہ اکرام نے، تابعین نے اللہ کے نام کو پہنچایا تھا، آج تک اللہ کا نام وہاں پر زندہ ہے، اور یہی اصل مقصد تھا. بہرحال، میں یہ درخواست کروں گا کہ آج کی باتوں کو ہم تھوڑا سا غور سے سنیں، تاکہ بہت ساری وہ باتیں جو آج اسی موضوع سے متعلق ہیں اور اس کے اوپر اعتراضات کیے جاتے ہیں میڈیا میں یا غیر مسلم بھائیوں کی طرف سے اعتراضات کیے جاتے ہیں، تو اگر ہم نے اس مسئلے کو اچھی طرح سے سمجھ لیا تو ان اعتراضات کا جواب دینا بھی آسان ہوگا اور خود ہم مطمئن ہوں گے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے، ہم میڈیا کے سوالات سے پریشان نہیں ہوں گے. تو بہرحال، بات یہ چل رہی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سن ہجری 8 میں مکہ مکرمہ فتح کر دیا تھا، اور رمضان کا مہینہ تھا، اور پھر رمضان کے فوراً بعد غزوہ حنین پیش آیا، طائف کا محاصرہ ہوا. طائف کا 14 دن تک آپ نے محاصرہ کیا، لیکن بظاہر ناکامی ہوئی، آپ واپس آئے. بہرحال، پھر اسی کے بعد ذوالقعدہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مقام جعرانہ سے عمرہ فرمایا. ذوالقعدہ کے بعد ذوالحجہ آتا ہے، ذوالحجہ میں حج ہوتا ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مشغولیات کی وجہ سے سن ہجری 8 میں کوئی حج نہیں فرمایا تھا،
और भी दीगर वजूहात थी हज न फरमाने की। तो बहरहाल सन हिजरी 8 में आपने हज नहीं फरमाया था। अच्छा, हज का अमल ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने से चला आ रहा था, जमाने जाहिलियत में भी लोग हज करते थे, तो लिहाजा ऐसा नहीं है कि हज का हुक्म इस्लाम में आया, नहीं, पहले से चला आ रहा था। अलबत्ता पहले से कैसे हज हो रहा था, लोग बैतुल्लाह का बरहना नंगा होकर तवाफ करते थे और इस तरह की बहुत सारी बेअदबियां वहां पर होती थी, तो सन हिजरी 8 में तो जैसा हज हो रहा था आपने वैसे ही होने दिया। हमारे यहाँ पर तस्किरा चल रहा है सन हिजरी 9 का। सन हिजरी 9 में तबूक का वाकया पेश आया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक से वापस तशरीफ लाए, रमजान का महीना आया और फिर उसके बाद वही शव्वाल, ज़ुल्क़ादा, फिर ज़ुल्हिज्जा का महीना आया, ये सन हिजरी 9 है। अब जाहिर है एक साल हो गया था मक्का को फतह करके और मक्का और अतराफ का सारा इंतजाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में आ चुका था। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाहा कि मक्का के इंतजाम को और मजबूत करना है। अच्छा, मक्का ये इस्लाम का पहले से इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने से ही मरकजी मकाम था जिसको हरम कहा जाता है, इसी वजह से मक्का के अतराफ में सरहदें बनाई गई जिसको हुदूद हरम कहा जाता है कि बगैर एहराम के वहां पर दाखिल नहीं हुआ जाता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाहा कि अब जो हज होगा वो हज इस्लाम के मुताबिक होना चाहिए, इसलिए कि पूरी तरीके से मक्के पर काबू पाया जा चुका है और उसके ऊपर गोया के इस्लामी सल्तनत कायम हो गई है। एक बात दरमियान में ये भी समझ लेना चाहिए कि आज के जमाने में जितने भी मुल्क है ये सब के सब नेशन स्टेट्स है, यानी इनके सरहदें इनके जुग्राफियाई एतबार से तय की गई है, लेकिन उस जमाने में नेशन स्टेट्स नहीं हुआ करते थे, उस जमाने में रिलीजन स्टेट्स हुआ करते थे कि एक मुल्क होता था एक मजहब का मानने वाला, इस तरीके से मुल्क बनते थे। उस जमाने में मुल्क जुग्राफियाई एतबार से नहीं बनते थे बल्कि जो उस मुल्क का बड़ा या बादशाह या हुक्मरान होता था वो जिस मजहब का पैरोकार और फॉलोअर होता था उसी के सब लोग फॉलो किया करते थे, ये उस जमाने का नजरिया था। तो जो है उस जमाने की बातों को उस जमाने के एतबार से हमको समझना पड़ेगा। तो बहरहाल अब मक्का मुकर्रमा में ये हुआ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्मरान है, आप यहाँ पर कायद है, आप यहाँ पर जिम्मेदार है, आप यहाँ पर अमीर है, तो होना तो ये चाहिए उस जमाने के एतबार से कि अब जितने भी मक्का में रहने वाले हैं उन पर लाजिम होना चाहिए था कि वो इस्लाम को फॉलो करें, इसलिए कि उस जमाने में ऐसे ही था, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा नहीं किया। क्या किया फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जैसे सन हिजरी 9 में ज़ुल्हिज्जा का महीना आया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अमीर हज बनाया और 300 लोगों को हज करने के लिए मक्का मुकर्रमा रवाना किया। खुद आप नहीं गए, उसकी बहुत सारी वजूहात थी। एक वजह यह थी कि हज की फर्जियत अभी नाजिल नहीं हुई थी, दूसरी वजह नसी थी जिसका तस्करा अल्लाह ने चाहा बाद में कभी देंगे। बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद नहीं तशरीफ ले गए, हजरत अबू बकर को 300 लोगों के साथ रवाना फरमाया और तकरीबन 20 जानवर अपने साथ कुर्बानी के हजरत अबू बकर लेकर गए। जमाने जाहिलियत में एक रिवाज ये था कुरैश के जमाने में कि पूरे अरब इलाके में, चूंकि बाकायदा कोई हुकूमत अरब इलाके में नहीं थी, कबाइली हुकूमतें थी, हर कबीले की अपनी पंचायत थी, हर कबीले की अपनी हुकूमत थी, तो इस वजह से पूरे इलाके के निजाम को कोई एक आदमी चलाने वाला नहीं था। तो अगर कबीलों को आपस में किसी बात का कोई ऐलान करना होता तो वो हज के महीने में आते थे और हज के महीने में आकर ऐलान करते थे, इसलिए कि हज के महीने में सारे अरब के कबीले मीना में जमा होते थे, अरफात में जमा होते थे, तो लिहाजा वो ऐलान मोतबर समझा जाता था जो हज के महीने में किया जाए, ऑफिशियल बयान समझा जाता था जो हज के महीने में किया जाए, और वो भी वो शख्स करे कि जो जिम्मेदार है वो खुद ऐलान करे या उसकी तरफ से उसका कोई रिश्तेदार, करीबी रिश्तेदार हो वो ऐलान करे, तो वो ऐलान को, वो स्टेटमेंट को ऑफिशियल समझा जाता था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को रवाना फरमाया, आप ज़ुल्हलीफा तक ही पहुंचे थे कि हुजूर को यह ख्याल आया, हजरत अबू बकर को तो मैं भेज रहा हूँ बहुत सारे ऐलानात करने के लिए। सूरह तौबा की 40 आयतें तकरीबन नाजिल हो गई थी इस सिलसिले में, तो उनका ऐलान करने के लिए हजरत अबू बकर को भेजा, लेकिन फिर हुजूर को ख्याल आया कि
अरबों का रिवाज तो यह है कि ऐलान या तो खुद जिम्मेदार ने करना चाहिए या उसका कोई करीबी रिश्तेदार करना चाहिए। तो हुजूर ने फिर पीछे से हजरत अली रजी अल्लाह तआला को रवाना फरमाया कि तुम जाना और तुम जाकर ऐलान करना ताकि मेरा ऐलान ऑफिशियल समझा जाए, मोतबर समझा जाए। तो इसलिए आपने हजरत अबू बकर को और फिर पीछे से हजरत अली रजी अल्लाह तआला को रवाना फरमाया। मक्का मुकर्रमा को इस्लामी स्टेट में बदलना है, एक गोया के मुल्क कायम करना है, इस्लामी मुल्क कायम करना है। तो शरीयत के एतबार से या कुरान के नजरिए से किसी मुल्क का अगर कयाम करना है तो कैसे कायम किया जाता है, और दूसरी तरफ हम दुनिया के ममालिक की और खुद हमारे मुल्क की हिस्ट्री को और तारीख को जहन में रखें कि जब हमारे मुल्क से एक दूसरा मुल्क बनाया गया, वो भी इस्लाम के नाम पर बनाया गया, हालांकि टू नेशन थियरी के और दो कौमी नजरिए की कभी भी हमने तायीद नहीं की। हमने कहा कि हम हिंदुस्तान के रहने वाले हैं, यहाँ पैदा हुए हैं, यहीं पर रहे हैं और यहीं पर मरेंगे और यहीं पर दफन होंगे, ये हमारा आम नजरिया था। तो बहरहाल मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हम इस तारीख को भी जहन में रखें कि एक मुल्क बनाया गया और उसके लिए कितने लाख जानों की कुर्बानियां देनी पड़ी, ये इस तारीख को हम जहन, और सिर्फ हमारे मुल्क की नहीं बल्कि दुनिया में जहां जहां भी अंग्रेजों ने या फ्रेंच या डच ने, अलग अलग कौमों ने, यूरोपियन कौमों ने जितनी भी कॉलोनियां बनाई थी, वहां से जब वो निकले और निकलने के बाद जब उन मुल्कों को तकसीम किया तो आज तक वहां पर मसाइल बाकी है। तो लिहाजा ये एक तारीख है हमारे जदीद जमाने की, आज के यानी करीब के जमाने की मुल्कों के बनाने की एक तारीख है। अब आप सुने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का अब इसको इस्लामी सल्तनत में कैसे तब्दील किया, इसको समझने की जरूरत है और इसी के समझने से वो सारे एतराजात खत्म हो जाएंगे जो आम तौर से कुरान की चंद आयतों को लेकर या मुसलमानों पर एतराज किया जाता है। तो बात ये चल रही थी कि सूरह बरात की 40 आयतें नाजिल हुई जिसमें ऐलानात थे कि अगले आज के बाद मक्का में क्या होगा और क्या नहीं होगा। तो हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु पीछे से हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु रवाना होते हैं और वहां मक्का मुकर्रमा में जाहिर है कि मक्का फतह मक्का हो गया था तो अक्सर लोग मुसलमान हो गए, दिल और जान से उन्होंने इस्लाम कबूल किया था। हिंदा, अबू सुफियान, सफवान बिन उमैया वगैरह ये बड़े बड़े सरदारान थे, ये मुसलमान हो चुके थे, लेकिन अब भी वहां पर 100% मुसलमान नहीं थे बल्कि तीन तरह के लोग थे। वहां पर तीन तरह के लोग थे, एक तो वो लोग थे कि जिनका अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी न किसी मामले पर कोई मुआहदा था, कोई एग्रीमेंट था, और ये एग्रीमेंट वाले दो तरह के लोग थे कि एग्रीमेंट था और उनकी मुद्दत मुतय्यन थी, यानी ये हमारा एग्रीमेंट है, जैसे कुरैश के साथ सुलह हुई थी, एग्रीमेंट हुआ था 10 साल के, वो 10 साल तक निभा नहीं लेकिन बहरहाल 10 साल की मुद्दत तय की गई थी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुशरिकीन मक्का के साथ एग्रीमेंट था, या तो उसकी मुद्दत मुतय्यन थी या उसकी मुद्दत मुतय्यन नहीं थी, बेमुद्दत एग्रीमेंट था, ये दो लोग हो गए। और तीसरे किस्म के लोग थे जो मुशरिकीन मक्का में से थे लेकिन उनके साथ कोई एग्रीमेंट नहीं था। तो अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान फरमा रहे हैं अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की तरफ से क्या ऐलान फरमा रहे हैं कि जिनके साथ एग्रीमेंट है और उनकी मुद्दत मुतय्यन है, मिसाल के तौर पर 10 साल, 5 साल, 3 साल, जो भी है, इनकी एग्रीमेंट है और उनके साथ मुद्दत मुतय्यन है, तो उनके बारे में फरमाया इल्लल्लज़ीना आहदतुम मिनल मुशरिकीन, कि जिन मुशरिकीन के साथ तुमने एग्रीमेंट किया है, सुलह की है, तो फअतिमू इलैहिम अहदहुम इला मुद्दतिहिम, तो अब इनके सुलह को इनके मुद्दत तक बाकी रखा जाए, यानी सुलह को तोड़ा नहीं जाएगा। ये एक तरह के लोग। दूसरी तरह के लोग वो थे कि जिनके साथ एग्रीमेंट तो था लेकिन इनके साथ कोई मुद्दत मुतय्यन नहीं थी, तो उनके बारे में फरमाया बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही इलल्लज़ीना आहदतुम मिनल मुशरिकीन फसीहू फिल अर्द अरबअत अशहुरिन वअलमू अन्नकुम गैरु मुअजिज़िल्लाह, कि इनके साथ सुलह है लेकिन मुद्दत तय नहीं है, इनसे कहा गया है कि 4 महीने की तुमको मुद्दत दी जाती है, कि 4 महीने में तुम अपने बारे में सोच लो कि तुमको मुसलमान होना है या नहीं होना है। अगर खुशी से मुसलमान होते हैं बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं मुसलमान होना है तो फिर आपको जिजिया देना पड़ेगा, अगर आप जिजिया देने के लिए भी तैयार नहीं है तो फिर जाकर आपको मक्का से निकाल दिया जाएगा। ये 3 बातें तय हुई इनके लिए जिनके साथ मुद्दत
मुतय्यन नहीं थी लेकिन सुना थी। उनको कहा था कि चार महीने का तुमको सोचने की मुद्दत दी जाती है, तुमको क्या करना है अपने बारे में फैसला। अब उसके बाद तीसरे किस्म के लोग हैं कि जिनके साथ कोई एग्रीमेंट नहीं, कोई सुलह नहीं, और वो मुसलमान होने के लिए भी तैयार नहीं। तो उस जमाने के एतबार से होना ये चाहिए था कि एक स्टेट, इस्लामी स्टेट कायम हो गया है तो वहां पर किसी नॉन मुस्लिम को रहने की गुंजाइश नहीं होना चाहिए। उस जमाने के एतबार से मैं कह रहा हूँ, आज के जमाने के एतबार से नहीं। तो उस जमाने के एतबार से उनको तो कोई मोहलत मिलनी ही नहीं चाहिए, इसलिए कि ये ना मुसलमान हो रहे हैं और न ही ये सुलह करने के लिए तैयार है। एक तरह से लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने में रुकावट बन रहे हैं। और जाहिर है जब कोई मुल्क कायम होता है तो सबसे पहली चीज उसमें लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना होता है। अगर आप हमारे मुल्क की भी तारीख उठाकर देखें कि जब तकसीम का फैसला हो गया, आजादी का ऐलान हुआ, तो हमारे मुल्क में बहुत सारे प्रिंसली स्टेट्स थे, बहुत सारे ऐसे छोटी छोटी जागीरें थी, छोटे छोटे हुक्मरान थे, तो उनको पूरे भारत में जोड़ने के लिए क्या क्या कोशिशें हुई। कुछ लोगों से बातचीत के जरिए से कोशिश हुई और कुछ आर्मी के जरिए से जबरी तौर पर उनको हिंदुस्तान में शामिल किया गया। इसकी तारीख जानने वाले जानते हैं। तो ये क्यों हुआ? इसलिए कि लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना जरूरी होता है, उसके बगैर कोई हुकूमत कायम ही नहीं हो सकती। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों के साथ जो बज़ाहिर लॉ एंड ऑर्डर के कायम करने में मुखिल बन रहे थे, इन लोगों के बारे में कुरान ने फरमाया फइदन सलखल अशहुरुल हुरुम, कि ये एक तो इस्लाम कबूल करने तैयार नहीं, ये शिर्क पर बाकी रहना चाहते हैं, ये जिजिया भी देने तैयार नहीं, और लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने में खलल अंदाजी करने वाले हैं। तो इनके साथ क्या होना चाहिए था? अकल तो ये कहती है कि फौरन इनको सजा दी जाए, यही किया जाता है आजकल भी, और अकल भी यही कहती है। लेकिन कुरान ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं करना है। यही वो आयत है जिसके ऊपर बहुत ज्यादा एतराज होता है। फइदन सलखल अशहुरुल हुरुम, कुरान ने कहा कि जब हुरमत वाले महीने निकल जाए। देखिए, अभी आयत नाजिल हो रही है ज़ुलहिज्जा के महीने में। आप जानते हैं कि चार महीने हुरमत वाले होते हैं, ज़ुलक़ादा, ज़ुलहिज्जा, मुहर्रम और रजब। तो अब ज़ुलहिज्जा का महीना चल रहा है, हज होता है 9 तारीख को, तो लिहाजा हुआ है कि 10 दिन ज़ुलहिज्जा के सिर्फ गुजरे हैं। तो अब ज़ुलहिज्जा के 20 दिन बाकी है और इसके बाद मुहर्रम का महीना भी आ रहा है, तो तकरीबन 1.5 महीना बाकी है। इनसे कोई सुलह भी नहीं है और ये लॉ एंड ऑर्डर के लिए खतरनाक भी है, लेकिन फिर भी कहा जा रहा है कि 1.5 महीना इनको भी टाइम दे दो, 1.5 महीना इनको भी टाइम दे दो। फइदन सलखल अशहुरुल हुरुम फक्तुल मुशरिकीन हैतु वजदतुहुम वखुदूहुम वहसुरूहुम वक़ुदू लहुम कुल मरसद। अब कहा जा रहा है कि 1.5 महीने के बाद अगर ये दोबारा यहीं पर बाकी रहते हैं, यानी न इस्लाम कबूल करते हैं, न सुलह करते हैं, न जिजिया देते हैं, बल्कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने में खलल अंदाजी करते हैं, तो अब इनको पकड़ो और इनको कत्ल करो और इनको सजा दो और इनको घेरो, ये तमाम चीजें करो। कब? जबकि ये 1.5 महीना भी गुजर जाए। अच्छा, अभी भी बात खत्म नहीं हुई। इसी पर एतराज होता है कि देखो कुरान ने कहा मुशरिकीन को कत्ल करो। अरे, तमाम मुशरिकीन को कत्ल करने की बात थोड़ी हो रही है। पीछे से आप कुरान को अगर पढ़ेंगे, देखिए, अगर आप जो है किसी भी किताब को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट लेकर आते हैं, पीछे की बातों को काट कर सिर्फ एक बात लेकर आते हैं, तो कुरान में भी इस तरह की बातें आपको मिलेंगी। कुरान ने कहा या अय्युहल्लदीना आमनू ला तक़रबुस्सला, ए ईमान वालों, नमाज के करीब भी मत जाओ। तो क्या मतलब नमाज नहीं पढ़ना है? नहीं, आगे कहा वह अंतुम सुकारा, नशे की हालत में नमाज के करीब मत जाओ। लेकिन अगर आप काट छाट करेंगे तो कुरान का मतलब भी गलत हो जाएगा। तो ऐसे ही ये लोग ये करते हैं कि ऊपर की 5 आयतों को छोड़ देते हैं और 6ठी आयत को उठाते हैं कि देखो कुरान ने कहा कि जहां भी मुशरिकीन मिले इन्हें कत्ल करो और इन्हें सजा दो और इन्हें पकड़ो और ऐसा करो वैसा करो, सिर्फ इतनी बात को लेते हैं और पीछे से जो ये 2 बातें चली आ रही है, 5 आयतें हैं, इसका कोई जिक्र नहीं। अच्छा, बहरहाल चलिए, यहाँ पर जरा सख्त कलाम किया गया, यहाँ पर जरा सख्ती के साथ पेश आने के लिए कहा गया, लेकिन आगे क्या कहा? उसी आयत में अभी आयत खत्म भी नहीं हुई, तो इन ताब वह अकामुस्सलात व आतुज़्ज़कात फ़ख़ल्लू सबीलहु। अगर जो है अब भी 1.5 महीना गुजर गया, इन्होंने कोई फैसला नहीं किया, अब जब तुम उनको सजा देने के लिए जा रहे हो और ऐन सजा देने के मौके पर ये तौबा करते हैं, यानी ईमान लाते हैं, नमाज पढ़ने के लिए तैयार होते हैं, ज़कात देने के लिए तैयार होते हैं, फ़ख़ल्लू सबीलहु, इनका रास्ता छोड़ दो। यानी ये क्या, अब इनको सजा देने की जरूरत नहीं है, बस एक कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह की बरकत से इनकी जान भी बच जाएगी, इनका माल भी बच जाएगा। ठीक है, चलिए, ये तो ये हो गया कि ईमान ले आए इसलिए छोड़ दिया। अच्छा, अब उसके बाद वाली आयत देखो, फ इन अहदुम मिनल मुशरिकीन इस्तजाबा का फ
فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَرًا। हुआ यह कि मुद्दत गुजर चुकी, डेढ़ महीना गुजर गया, अब होना यह चाहिए कि इनको सजा मिलना चाहिए, लेकिन हुआ यह कि ऐन सजा देने के मौके पर या तो ये ईमान ले आए तो छोड़ दो, या ऐन सजा देने के मौके पर ये कह दें कि हम ईमान तो नहीं लाते हैं लेकिन आप हमें अमान दे दो। अगर वो ये कहें कि हमें पनाह दे दो, हमें अमान दे दो, तो कुरान कहता है ठीक है इनको अमान भी दे दो, और अलबत्ता अमान देने के साथ साथ इनको थोड़ा सा कुरान सुनाओ। कुरान क्यों सुनाओ? इसलिए कि कुरान का सही पैगाम क्या है इनको पता चले, फैसला करना आसान हो जाए, इसलिए कि बज़ाहिर इनको फैसला करना मुश्किल हो रहा था, इसलिए कुरान पढ़कर इनको सुनाओ। और फिर उसके बाद कुरान कहता है सुम्मा अबलिगहु मअमना। कुरान सुनाने के बाद भी अब ये ईमान लाने पर तैयार नहीं हुए तो अब इनको इनकी अमन की जगह पर पहुंचा दो, यानी ये जहां भी अमन से रह सकते हैं, यहां पर तो रहने की गुंजाइश नहीं है, इसलिए कि अब मक्का ये जो है इस्लामिक स्टेट बन चुका है, और उस जमाने के एतबार से रिलीजन स्टेट्स होते थे, नेशन स्टेट्स नहीं हुआ करते थे, तो लिहाजा अब कुरान कह रहा है कि इनको अमन की जगह पर पहुंचा दो जो आपसे पनाह मांगे। तो अब बताओ आज की तारीख के एतबार से या अकल के एतबार से कहां कुरान जो है फितरत के खिलाफ भी नहीं है, अकल के खिलाफ भी नहीं है, और लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना है तो ये तमाम चीजें करनी पड़ेगी, लेकिन इतने अमन के साथ, आप इतने अमन के साथ और इतनी मुद्दत देने के साथ ऐसा कहीं पर भी आपको नहीं मिलेगा कि इतनी ज्यादा जो है तालीमात और इतनी ज्यादा आसानी और रहम के साथ कोई मुल्क कायम किया जा सकता है। जब ये सारी बातें हो गई, अब जैसे मैंने कहा कि हमारे मुल्क की तारीख को आप उठाकर देखें कि एक मुल्क बनाने के लिए कितनी जानों का और कितने माल का नुकसान करना पड़ा उसको हम देखें, और यहाँ मक्का मुकर्रमा है। अच्छा, फिर उसके बाद अब नतीजे पर आए, नतीजे ये तो हुक्म हुआ, ये तो सिर्फ हुक्म हुआ था ऐसा ऐसा करो, तो ऐसे कितने मुशरिकीन को कत्ल किया गया, तारीख में तो हर चीज का रिकॉर्ड मौजूद है, तो ऐसे मुशरिकीन की तादाद है जीरो, किसी एक को भी कत्ल करने की नौबत नहीं आई। ये है इस्लाम के अमन का पैगाम, और ये है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रहमतुल लिल आलमीन होने का पैगाम। तो बहरहाल तो इस हज के मौके पर हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला ने ऐलान फरमा दिया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल मुशरिकून नजसुन फला यक़रबुल मस्जिदल हराम बाद आमिहिम हादा। इस साल के बाद आइंदा साल कभी मुशरिकीन अब हुदूद हरम में दाखिल नहीं होंगे। इस पर भी एतराज है कि भाई क्यों नहीं जा सकते हैं, भाई हर मुल्क की एक पॉलिसी होती है, वीजा और पासपोर्ट की पॉलिसी होती है कि किसी मुल्क में आपको जाना है आपको अपने मुल्क का पासपोर्ट लेना चाहिए, सामने वाले मुल्क का वीजा लेना चाहिए, तो ऐसे ही हरम में दाखिल होना है आपको वीजा की जरूरत है, और वो वीजा कोई फिजिकल कार्ड या कागज का टुकड़ा नहीं है बल्कि वो वीजा आपके दिल का टुकड़ा है, वो है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आप इस वीजा को अपना लो, आपको दाखिल होने की इजाजत है। तो बहरहाल ये हरम पाक को इस तरीके से पाक साफ किया गया, और उसी में ऐलान किया गया कि आज के बाद कोई बरहना तवाफ नहीं करेगा। इसी तरह उसमें और चीजों का ऐलान किया गया, और जिजिए का भी ऐलान हुआ। असल में जिजिए का ऐलान तो बाद में हुआ, लेकिन जिजिए का हुक्म भी इसी साल में सन 9 हिजरी में ही नाजिल हुआ था। ये जिजिया क्या है इसको भी समझ लेते हैं, इसलिए कि बात यह आई थी कि या तो ईमान लाना है या फिर जिजिया देना है या फिर जगह छोड़कर चले जाना है। तो ये जिजिया क्या चीज है? ये जिजिया ये आमतौर से जहन में ये होता है कि ये गैर मुस्लिमों पर इस्लाम की तरफ से लगाया जाता है, हालांकि ये गलत फहमी है। ये जिजिया ऐसे ही है जैसे कि आजकल हम टैक्स देते हैं, हुकूमतें टैक्स वसूल करती है, बल्कि हुकूमत का सारा दारोमदार, हुकूमत का सारा रेवेन्यू जो आता है आमतौर से वो टैक्स के जरिए से आता है। उसमें जो है जो जिस तरीके का मालदार है उस तरीके के एतबार से उससे टैक्स वसूल किया जाता है, और टैक्स की भी एक बहुत बड़ा स्लैब भी होता है, 30% तक के भी टैक्स दिया जाता है। आदमी के अपने हलाल कमाई है और आदमी की अपनी मेहनत की कमाई है, लेकिन हुकूमत कहती है हमको 30% आपकी कमाई का चाहिए। और इस्लाम क्या कहता है? इस्लाम कहता है कि टैक्स मुसलमानों को भी देना पड़ेगा और गैर मुस्लिमों को भी देना पड़ेगा, और उसके बदले में उनके जान माल की हिफाजत की जाएगी। मुसलमानों को टैक्स देना पड़ेगा ज़कात के नाम पर जो 2.5% होगा, और जो है गैर मुस्लिमों को टैक्स देना पड़ेगा जिजिए के नाम पर जिसकी कोई मुद्दत मुतय्यन नहीं है, यानी कितना देना पड़ेगा ये कोई तय नहीं है। अलबत्ता हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में और बाकी तमाम खुलफा के जमाने में एक मिकदार तय की जाती थी, तो मिकदार क्या हो सकती है? तो बाज़ आइमा के नजदीक वो मिकदार जो बनती है वो ज्यादा से ज्यादा जो मालदार पर जो तय की जाती है वो मिकदार होती है 180 ग्राम चांदी। कितनी होती है?
मालदार पर 180 ग्राम चांदी, अब आप उसका रेट निकाल कर देखें आज की तारीख में 180 ग्राम चांदी की क्या कीमत बनती है। ये गैर मुस्लिम मालदार से टैक्स वसूल किया जाता था, और वो भी उस गैर मुस्लिम से जो जवान हो, जो मुकाबले की ताकत और सलाहियत रखता हो, कोई बच्चा है, औरत है, बूढ़ा है, माजूर है जिस्मानी तौर पर या अकल से माजूर है, जो है पागल है, तो या फिर जो है कोई अपने मजहब का पेशवा है, पंडित है, या ये के ऐसा है कि जो दुनिया से हटकर अपने इबादत में लगा हुआ है, उससे भी जिजिया वसूल नहीं किया जाता था। और अगर आप हमारे हिंदुस्तान की तारीख को उठाकर देखेंगे, बहुत ज्यादा वावेला किया जाता है कि औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह के इन्होंने गैर मुस्लिमों पर जिजिया मुसल्लत किया था और जबरदस्ती गैर मुस्लिमों को मुसलमान बनाया था, ये सारी बातें कही जाती है। तो खुद औरंगजेब की तारीख उठाकर देखें तो जैसे मैंने अर्ज किया, मुसलमानों से ज़कात कितनी ली जाती है, 2.5%, 2.5% मुसलमानों से ज़कात ली जाती है, और औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह के जमाने में गैर मुस्लिमों से जिजिया 1.5% लिया जाता था, यानी मुसलमानों की ज़कात से भी आधा लिया जाता था औरंगजेब के जमाने में। तो लिहाजा इस वक्त सबसे ज्यादा जरूरत है कि देखिए, ये जो मीडिया है ये एक बहुत बड़ा हथियार है, और ये ऐसा हथियार है कि इसका सही इस्तेमाल भी किया जा सकता है और गलत इस्तेमाल भी किया जा सकता है। मीडिया चाहे जिस शक्ल का हो, प्रिंट मीडिया हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, या सोशल मीडिया हो, जो हर एक के हाथ में होता है। मैं इसको इस मिसाल से समझाता हूँ कि हमारे घरों में बहुत सारी खतरनाक चीजें हम इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उसके इस्तेमाल के तरीके को जानते हैं तो वो चीजें हमारे लिए नफा बख्श बन जाती है। हमारे घरों में छुरी चाकू होता है, इससे किसी की जान जा सकती है, लेकिन हम बचपन से अपने बच्चों को भी छुरी का सही इस्तेमाल सिखाते हैं तो वो नफा बख्श हो जाता है। इसी तरह हम अपने घरों में बिजली का, इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करते हैं, इससे ये जानलेवा चीजें हैं, लेकिन इसके बारे में हम बचपन से अपने बच्चों को सिखाते हैं कि इसका कैसा इस्तेमाल करना है। गैस का हम इस्तेमाल करते हैं अपने घरों में, अभी ताजा हादसा हमने सुना होगा, देखा होगा कि एक गैस कितना नुकसानदेह होता है, एक सिलेंडर, लेकिन जो है बचपन से हम सिखाते हैं कि गैस को कैसे इस्तेमाल करना है तो वो गैस नफा बख्श बन जाता है। ऐसे ही ये मीडिया और सोशल मीडिया ये खतरनाक भी है, ये जानलेवा भी है, ये ईमान को सल्ब करने वाला भी है, ये आमाल को खत्म करने वाला भी है, ये जहन्नम की तरफ ले जाने वाला भी है, लेकिन इसका सही इस्तेमाल अगर आ जाए तो आदमी अपनी बात की ताकत को दुनिया के आखिरी किनारे तक भी पहुंचा सकता है, अल्लाह के नाम को ये जो है दुनिया के आखिरी किनारे तक भी पहुंचा सकता है। इसका सही इस्तेमाल करने पर बहुत से फायदे इसके हासिल हो सकते हैं, लेकिन अगर गलत इस्तेमाल किया जाए तो आदमी दीन से भी जाएगा, ईमान से भी जाएगा, और जिस्मानी एतबार से भी कमजोर और लागर हो जाएगा, ईमानी एतबार से भी कमजोर होगा, और अपनी दुनिया भी गवा बैठेगा और आखिरत भी गवा बैठेगा अगर इसका गलत इस्तेमाल किया गया। तो जरूरत इस बात की है कि हम दीन को और इस्लाम को और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को समझें, कि हम खुद समझेंगे तो फिर हमें खुद को सबसे पहले इत्मीनान होगा, हमें अपने ईमान पर बशाशत हासिल हो जाएगी, हमें शरे सदर हासिल होगा, हमें बल्कि फख्र होगा कि अल्लाह ने कितना बड़ा इनाम हम पर किया और कितनी बड़ी नेमत ईमान और इस्लाम की शक्ल में हमें दी है, तो फिर हमारे लिए अमल करना आसान होगा और उससे बड़ी बात हमारे लिए औरों तक पहुंचाना आसान हो जाएगा। अल्लाह तबारक तआला हमें इन बातों को समझने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता। कि हम शराब नोशी भी करेंगे, कहा कि नहीं मंजूर है, अगर इस्लाम कबूल करना है उदखुलु फिस्सिल्म काफा, पूरा पूरा मुसलमान होना पड़ेगा, आधा मुसलमान आधा पहलवान नहीं चलेगा।